if for any projectile you know what is the coordinates of the point of projection, you know the x and y components of initial velocity, and you know the x and y components of acceleration, then not only do you know the x coordinates of the projectile at any moment in time, so x is equal to x naught plus uxt plus half axt square, but you also know the y coordinate of the projectile at any moment in time. Y is equal to y naught plus uyt plus half ayt square. We also know the x component of velocity at any future moment in time. So Vx will be equal to Ux plus Axt, or we know the x component of velocity at any x coordinate. It will be equal to Ux square plus 2ax into x minus x naught. Similarly, we know the y component of velocity, uy plus ayt, at any moment in time, and we know the y component of velocity at any y coordinate as well. So this will be equal to uy square plus 2ay into y minus y. Right? I hope that I discussed this. Ye sabko samajh mein aa raha hai maine kya kiya hai? Yeah, ax will always be zero, not when will change. Kya likh raha hai abhi? ये समझने वाली बात नहीं है. यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि आपके सामने एक सेट ऑफ इक्वेशंस हैं विच आर एग्जैक्टली द सेम एज द इक्वेशंस दैट यू हैव बीन स्टडीइंग सिंस क्लास 9. यू हैव एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, यू हैव वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, and you have v square is equal to u square plus 2as. The only difference between your class 9th equations and these set of equations is that for a single particle there happen to be two separate sets of the same equation because of the fact that we are dealing with two dimensional motion. Therefore, the particle will have an independent set of equations along the x-axis and another set of motion, another set of equations of motion along the y-axis. ये चीज समझ में आ रही है या नहीं आ रही? Components का ही formula है. जो मैंने पूछा हार्दिक वो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा जो मैंने अभी बताया? जो मैंने बताया ये समझ में आ रहा है कि नहीं विश्वजीत? पॉजिटिव है या नेगेटिव है ये तो मैंने बोला ही नहीं. मैंने केवल ये बोला कि आपको ये समझ में आ रहा है कि मैंने तीन चीजें यूज करी हैं, s इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, v इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, एंड v स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2s. द ओनली थिंग इज दैट इंस्टेड ऑफ s आई एम नाउ राइटिंग x माइनस x नॉट अलोंग द x एक्सिस, एंड
y minus y naught along the y-axis, right? And I told you the logic behind this. What is the logic behind this? Remember, I said that if you have a particle which is projected from this point, and at some moment in time, uska x coordinate x hai, aur y coordinate uska y hai, to uska displacement along the x axis itna hua. Ye hai displacement along the x axis, right? Therefore, you remember, I started kinematics with the definition of things. So the definition of displacement was a position vector drawn from the initial position to the final position. So here, if you draw the displacement vector, the displacement vector will be something like this. And then when I taught you vectors, I told you that for every vector, you can take components along two mutually perpendicular axes, right? Abhi tak is chapter mein, we are lucky that the components that we are taking is along the horizontal and vertical axis. So if this is the displacement of the particle at some moment in time, then this is the displacement of the particle along x-axis, which is the x component of displacement. And this is the displacement along y-axis, which is the y component of displacement, right? So this will be the y component of displacement. And if this is the y component of displacement, then surely this must be equal to y minus y naught, because ye jo point hai, ye y naught. Similarly, if this is the x axis displacement, and you know that the initial x coordinate of the particle was x naught, then this displacement must be x minus x naught. So displacement along the x-axis is x minus x naught, and displacement along the y-axis is equal to y minus y naught. So x minus x naught is equal to uxt plus half xt square. You get this. And y minus y naught is equal to uyt plus half ayt square. You get this. Okay, and please notice that I have not even touched the concept of variable acceleration up till now, right? So you must understand these things. Once you have a very good understanding of these things, then we can migrate to talking about variable accelerations, right? Next thing that you must understand is that if I am saying that we have a x component of velocity and a y component of velocity, this means that in the duration of motion of the projectile, okay, let's say that the projectile is launched from this point, then in the duration of the motion of the projectile, at any moment in time, I can figure out the x component of velocity and I can figure out the y component of velocity, provided, of course, that I know the time or I know the x and y coordinates at the point where the final velocity is being asked, right? Jahan agar mere ko sara data diya hai to, मैं किसी भी पॉइंट पे फाइनल वेलोसिटी निकाल सकता हूं, लेकिन मैं तो केवल vx और vy निकाल रहा हूं, ये तो सिर्फ कंपोनेंट्स हैं, और आपको ये मालूम है कि जब भी हम किसी वेक्टर को डिस्क्राइब करते हैं तो कॉपी पेन पे लिखने के लिए कंपोनेंट्स बड़ी अच्छी चीज है, मैथ्स के लिए कंपोनेंट्स बड़ी अच्छी चीज है,
लेकिन आप अगर किसी को कंपोनेंट्स में डिस्क्राइब करना शुरू करेंगे, वेलोसिटी जैसी चीज, तो समझना बड़ा मुश्किल है। अब आप टैक्सी में बैठे हैं और आप ड्राइवर को समझाएं अगर कि नहीं, मेरे को एक्स कंपोनेंट वेलोसिटी इतना मांगता है और वाई कंपोनेंट वेलोसिटी इतना चाहिए, तो यू नो दैट गाय इज नॉट गोइंग टू अंडरस्टैंड। वेयर एज इफ यू टेल हिम दैट यू वांट टू मूव विद द वेलोसिटी ऑफ 40 किलोमीटर पर आवर अलोंग द रोड और मे बी इन द नॉर्थ डायरेक्शन, देन दैट पर्सन विल अंडरस्टैंड। देयरफॉर व्हाट यू नीड टू डू हियर इज दैट यू नीड टू फाइंड द एक्चुअल वेलोसिटी, नॉट कॉम्पोनेंट्स, दिस वी, एंड दिस वी इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ वी एक्स स्क्वायर प्लस वी वाई स्क्वायर, राइट? बट यू हैव ओनली फाउंड द मैग्निट्यूड, यू नीड टू फाइंड द डायरेक्शन एज वेल, राइट? हाउ डू यू फाइंड द डायरेक्शन ऑफ ए वेक्टर क्वांटिटी? वेल, आई हैव टोल्ड यू सो मेनी मेथड्स ऑफ फाइंडिंग द डायरेक्शन ऑफ वेक्टर क्वांटिटीज, बट आई ऑल्सो टोल्ड यू दैट एज लॉन्ग एज वी आर इन टू डायमेंशंस, द कॉन्सेप्ट ऑफ एंगल इज सफिशियंट टू डिस्क्राइब डायरेक्शन, एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ एंगल मस्ट ऑलवेज बी फ्रॉम द पॉजिटिव, और द मेजरमेंट ऑफ एंगल मस्ट ऑलवेज बी फ्रॉम द पॉजिटिव एक्स एक्सिस एंटी क्लॉकवाइज। ओके, सो फ्रॉम द पॉजिटिव एक्स एक्सिस एंटी क्लॉकवाइज, इतने एंगल पे है ये वेक्टर। लेकिन अगर हम एंटी क्लॉकवाइज की जगह क्लॉकवाइज चले जाएंगे एंगल मेजर करने के लिए, तो वो एंगल नेगेटिव हो जाता है, राइट? सो इफ दिस इज थीटा, देन टैन थीटा इज इक्वल टू वी वाई बाई वी एक्स, राइट? अब ये मैंने थीटा की वैल्यू निकाल दी, राइट? बट इफ आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट द डायरेक्शन इन टर्म्स ऑफ एंगल्स, देन द डायरेक्शन ऑफ द प्रोजेक्टाइल और द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इज इक्वल टू माइनस थीटा, वेयर टैन थीटा इज इक्वल टू वी एक्स अपॉन वी वाई। यही प्रोजेक्टाइल की वेलोसिटी अगर हम इस पॉइंट पे निकाल रहे होते तो वी एक्स ये रहता, वी वाई ऐसा होता, एंड द रिजल्टेंट वेलोसिटी वुड बी लाइक दिस, मैग्नीट्यूड बीइंग द सेम, वी एक्स स्क्वायर प्लस वी वाई स्क्वायर, बट दिस टाइम द मेजरमेंट ऑफ द एंगल फ्रॉम वी एक्स एंटी क्लॉकवाइज गिव्स मी दिस थीटा, सो टैन थीटा is again equal to vy upon vx, tan theta is equal to vy upon vx, but this time if somebody asks me the direction of velocity or the direction of projectile, that would be equal to plus theta now. Okay, so projectile topmost point tak direction of projectile is in the first quadrant, and then after topmost point it is in the fourth quadrant, but this is only for this projectile, it may be different for different projectiles. Okay, so what you have to do is you just have to figure out what is vx, what is vy. If vy is negative, that means that the direction of velocity is negative. And if Vy is positive, that means direction of velocity is positive. Direction of velocity positive or direction of velocity negative से मेरा मतलब समझिए, मेरा मतलब plus v minus v नहीं है, because हम दो dimension में काम कर रहे हैं। यहाँ पे मेरा मतलब है direction of velocity positive का मतलब direction of velocity जिस एंगल से डिस्क्राइब हो रहा है वो एंगल पॉजिटिव है, इसका मतलब वेलोसिटी फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। okay? और वेलोसिटी का डायरेक्शन नेगेटिव का मतलब कि जिस एंगल से मैं वेलोसिटी को डिस्क्राइब करूंगा, वेलोसिटी की डायरेक्शन डिस्क्राइब करूंगा, वो नेगेटिव है, इसका मतलब ये वेलोसिटी फोर्थ क्वाड्रेंट में है।
Having said this, we can have projectiles whose velocities are in the second quadrant and in the third quadrant as well, right? Therefore, you have to be very, very careful. It is just the same as, it is just the same as finding the direction of a vector, which we did in very detail when we were doing vectors. हाँ बोलो भाई. हाँ सर, इसमें हम लोग लाइक जो नीचे वाला है जिसमें थीटा नेगेटिव है उसमें लाइक हम लोग लाइक जो इनिशियल है वो पॉइंट से जहाँ से प्रोजेक्ट कर रहे हो x नॉट कॉमा वाई नॉट उससे लेके वो पॉइंट तक हम x माइनस x नॉट कैसे निकालेंगे प्रोजेक्टाइल में? क्या तो ये जिसमें नेगेटिव थीटा है तू एयरपोर्ट जा रहा है टैक्सी से, ठीक है, नेरुल से अच्छा निकला है, एयरपोर्ट जा रहा है टैक्सी से, ठीक है, अच्छा चेंबूर कब पहुंचेगा? बीच में बिल्कुल बीच में, नहीं बिल्कुल ही एब्सोल्युटली बीच में. हाँ, हाउ विल वी गो अबाउट सेइंग दैट वी आर इन चेंबूर, सपोजिंग दैट वी कांट लुक आउटसाइड द विंडो, हाउ विल वी गो अबाउट सेइंग दैट वी आर इन चेंबूर? सपोजिंग वी हैव अ मैप एंड वी नो द स्पीड ऑफ द कार एंड वी हैव अ कंपस, वी नो द डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ द कार. How will we know that we are in Chembur? कैसे पता चलेगा? पार्टिकल की वेलोसिटी मेरे को मालूम है, ठीक है ना? अगर पार्टिकल की वेलोसिटी मेरे को मालूम है और मेरे पास मैप है तो मैं पार्टिकल का पाथ प्लॉट कर सकता हूं, ठीक है ना? तो अगर मेरे को आपने पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन दिया हुआ है और मेरे को इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है और मेरे को एक्सेलरेशन मालूम है तो आई कैन डू व्हाट? एक्स माइनस एक्स नॉट निकाल सकते एक्स और वाई निकाल सकते हैं ना किसी भी पॉइंट ऑफ पार्टिकल का. यस सर हमें तो केवल टी की वैल्यू फीड करनी है ना. हमसे अगर कोई पूछे एक सेकेंड बाद पार्टिकल कहाँ पहुंचा तो मैं बता दूंगा, दो सेकेंड बाद पार्टिकल कहाँ पहुंचा तो मैं बता दूंगा. जस्ट लाइक हमारी टैक्सी में हम कैलकुलेट करें कि अच्छा ये स्पीड है, ये डायरेक्शन है, तो आधे घंटे बाद अपन चेंबूर पहुंच गए. समझ रहा है ना मेरी बात? वेलोसिटी का कंपोनेंट्स गिवन होगा लाइक वेलोसिटी का कंपोनेंट निकालने के लिए आइदर फॉर दिस पॉइंट और एनी पॉइंट द एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स विल बी गिवन टू यू और द टाइम विल बी गिवन टू यू. मैं आपसे अल्टीमेटली मैं आपसे पूछूंगा, द क्वेश्चन विल आस्क, अच्छा मेरे को बताओ कि वेलोसिटी का डायरेक्शन इतने समय बाद कितना होएगा? वेलोसिटी का डायरेक्शन जब पार्टिकल यहां पहुंच गया तो क्या होएगा? तो मैंने इधर आपको टाइम दे दिया या मैंने आपको पोजीशन दे दिया एंड देन यूजिंग दिस गाय यू विल वर्क आउट द एक्स एंड वाई कंपोनेंट्स ऑफ द वेलोसिटी एट दैट टाइम और एट दैट पोजीशन. And once you have calculated the velocity components at that time or position, then all you have to do is find the resultant. And to find the resultant of a vector, you need to find not only the magnitude of the resultant, you need to also find the direction of the resultant. In this case, the direction of the resultant will be expressed as angles, and angles are always measured from the positive x-axis anti-clockwise. If, however, you measure angle clockwise, then that angle must be taken as negative. Yes, sir. I understand. Samajh gaya. Thank you. Nahin, Radhika, variable acceleration mein these equations will not hold true. These equations are only true
when constant acceleration is there, not variable acceleration. Okay, we have to be very, very careful. That is why our topic of kinematics will be very vast, because we will be dealing with three distinct things. We'll be dealing with constant velocity, we'll be dealing with constant acceleration, and we'll be dealing with variable acceleration. In the same vein, we will also be dealing with one-dimensional motion and two-dimensional motion, right? And sometimes, very rarely, three-dimensional motion. So there are six different, not really another set of equations. We have already studied what is velocity, what is acceleration. So Tanisha, ye meko malum nahi hai. I don't know TWT hai ki nahi. Most probably hoega hi. Kya hamara kinematics one dimension batao. Kite is three dimensional motion. Yes. So we want to right now only talk about two dimensional constant acceleration. तो हमने सारे इक्वेशंस पढ़े हुए हैं, कोई डिफरेंट इक्वेशन नहीं आने वाले हैं. ये अल्टीमेटली u प्लस ए टी आया कैसे? तो इंटीग्रल इंटीग्रल ऑफ ए टी था, और इंटीग्रल ऑफ ए टी जब हमने किया तो a कांस्टेंट था तो बाहर आ गया, राइट? तो वेरिएबल वाले में वो बाहर नहीं आएगा. तो बेसिकली यहाँ पे vx इज इक्वल टू ux प्लस इंटीग्रल ax dt आ जाएगा, अगर वेरिएबल मोशन इक्वेशन है तो. बट वी विल सी दैट लेटर, डोंट वरी अबाउट इट. दे आर नॉट वेरी डिफरेंट फ्रॉम दीज इक्वेशंस. इफ यू अंडरस्टैंड दिस, देन मूविंग ऑन टू वेरिएबल एक्सेलरेशन शुड नॉट बी अ प्रॉब्लम. अभी तक सबको समझ में आ रहा है जो मैंने लिखा है? सबको समझ में आ रहा है जो मैंने लिखा है? ओके, लेट्स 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 लेट मी टेस्ट यू ऑन दिस, बिकॉज जो भी मैंने लिखा है, यू नो, दिस इज ऑल एब्स्ट्रैक्ट, ऑल सिंबल्स एंड वेरिएबल्स. व्हाट यू नीड टू डू इज दैट यू नीड टू एब्जॉर्ब दिस इंफॉर्मेशन एंड यू नीड टू अप्लाई दिस इंफॉर्मेशन. So particle is launched from origin with velocity u naught angle theta. When will its velocity be perpendicular to initial या कुछ भी यूज कर सकते हो. पार्ट बिल्कुल यस.
ये आंसर थोड़ा पता नहीं क्यों मुझे गड़बड़ लग रहा है। वी जीरो तो कभी नहीं होता है ना राधिका, हाउ कैन वी बिकम जीरो? वेलोसिटी अलोंग एक्स एक्सिस डज नॉट चेंज, सो इट ये भाई एक्स एक्सिस में कहाँ चेंज होता है? नहीं भाई धनुष गलत आंसर है। नो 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 दैट मीन्स यू आर स्टिल, यू गाइज आर स्टिल नॉट अंडरस्टैंडिंग। लुक एट दिस डायग्राम, दिस डायग्राम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लुक एट दिस डायग्राम, बेसिकली व्हाट आई एम सेइंग इज दैट इफ द पार्टिकल हैज ए पर्टिकुलर वेलोसिटी इनिशियली देन फाइनली वेलोसिटी मस्ट बी सच दैट with this direction it makes 90 degrees. So vectors are perpendicular to each other. Right? Whenever this statement pops up, whenever this statement pops up, we must understand that we must understand that इसका मतलब क्या होता है? We must understand that this means that the dot product is zero. Now, many of you got this, right? Many of you remember this. And believe me, that's like 90% of your work is done if you remember this. Okay? 90% of your work is already done. What is the remaining 10%? Well, the remaining 10% is to remember what is a dot product in the first place. So if we have a vector a, ax I cap plus ay j cap, and if we have a vector b, bx I cap plus by j cap, then what is a dot b? What is a dot b? ये आखिरी का 10% यही गड़बड़ होती है। व्हाट इज ए डॉट बी? वेरी गुड,
और किसी को नहीं याद है? राधिका, ए बी कॉस थीटा नहीं आएगा ना यहाँ पे, मॉड ए मॉड बी कॉस क्या लिख रहा है शौनक? इससे अच्छा कोई बढ़िया नॉवल वॉवल लिख देता शौनक। एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स स्क्वायर, 2ab अभिन, सीरियसली 2ab वेक्टर विल बी परपेंडिकुलर, ए वेक्टर विल बी परपेंडिकुलर टू बी वेक्टर, क्या लिख रहा है? व्हाट आर यू राइटिंग? आई एम सेइंग दैट सत्यम, आई कैप जे कैप क्यों आएगा भाई? आई एम सेइंग दैट देयर इज अ वेक्टर ए एक्स आई कैप प्लस ए वाई जे कैप, अनदर वेक्टर बी एक्स आई कैप प्लस बी वाई जे कैप। व्हाट इज ए डॉट बी? व्हाट इज ए डॉट बी? या एग्जैक्टली तन्मय, यस गुड। बाकी सब लोग ने आंसर सही दिया है। अद्वैत पता नहीं क्या लिख रहा है तू, मेरे को तो नहीं समझ में आ रहा। जीरो कैसे हो जाएगा भाई? मोहित क्या ही लिखा है? विश्वदीप जीरो क्यों हो जाएगा? डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है, कोई भी दो वेक्टर दिए हैं उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। स्केलियर प्रोडक्ट क्या होता है शौनक? ये तो मैंने कभी नहीं पढ़ा है, स्केलियर। ए एक्स बी एक्स प्लस ए वाई बी वाई, अगर दो वेक्टर्स आई कैप जे कैप फॉर्म में दिए हैं, अगर दो वेक्टर्स आई कैप जे कैप फॉर्म में दिए हैं, देन द डॉट प्रोडक्ट इज ए वेरी सिंपल एक्सप्रेशन विच इज एक्स कॉम्पोनेंट ऑफ फर्स्ट वेक्टर मल्टीप्लाइड बाई द एक्स कॉम्पोनेंट ऑफ द सेकेंड वेक्टर प्लस द प्रोडक्ट ऑफ वाई कॉम्पोनेंट ऑफ द फर्स्ट वेक्टर एंड द सेकेंड वेक्टर। आया समझ में? याद आया कुछ चमका सोनक? याद आया? ऐसा है क्या? मेरे को आंसर लिखा तो था शौनक, तो फिर ये तो सो दी डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज जीरो का मतलब हुआ कि ये वेक्टर और ये वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो होना चाहिए। इसका मतलब कि ये वेक्टर के एक्स कंपोनेंट, ये वेक्टर के एक्स कंपोनेंट का प्रोडक्ट प्लस ये वेक्टर के वाई कंपोनेंट, ये वेक्टर के वाई कंपोनेंट का प्रोडक्ट जीरो होना चाहिए, ऐड होके जीरो होना चाहिए। दिस वेक्टर हैज कंपोनेंट्स, दिस वेक्टर हैज कंपोनेंट्स विच आर द कॉम्पोनेंट्स ऑफ इनिशियल वेलोसिटी, यू एक्स इज इक्वल टू यू नॉट कोसाइन थीटा एंड यू वाई इज इक्वल टू यू नॉट साइन थीटा, वेयर एज दिस गाय हैज कॉम्पोनेंट्स वी एक्स इज इक्वल टू यू नॉट कॉस थीटा एंड वी वाई इज इक्वल टू यू नॉट साइन थीटा माइनस जी टी। तो अब मेरे को गिवन है कि डॉट प्रोडक्ट जीरो है, ठीक है? ये क्या लिख रहे हो यार? साइन थीटा जीरो होगा, साइन थीटा नेगेटिव होगा, क्या है ये भाई? यहाँ पे देखो, ये वी एक्स क्या है, ये वी वाई क्या है, किसी भी पॉइंट पे। यू डोंट नीड दिस डायग्राम, हियर वी हैव
ये रहा वी एक्स, ये रहा वी वाई। इसमें यू एक्स की वैल्यू डालनी है, यू वाई की वैल्यू डालनी है, एक्स की वैल्यू डालनी है, ए वाई की वैल्यू डालनी है। हाउ कैन इट बी कॉम्प्लिकेटेड? ओनली वेन आई स्टार्ट आस्किंग यू अबाउट द पर्टिकुलर डायरेक्शन विल यू स्टार्ट टेलिंग मी द डायरेक्शन। ना कि आप सड़क पे राह पे चलते किसी आदमी को बताना शुरू करोगे, अरे तेरे को मालूम है दिल्ली नॉर्थ वेस्ट है? कोई आपसे पूछेगा दिल्ली किधर है, तब आप बताओगे कि रास्ते में कूद जाओगे आप हर एक आदमी को कॉलर पकड़ पकड़ के, है दिल्ली नॉर्थ वेस्ट है, दिल्ली नॉर्थ वेस्ट है। व्हेन आई एम नॉट आस्किंग यू व्हाट द डायरेक्शन इज, देन देयर इज नो पॉइंट टेलिंग मी कि वो पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा। वी आर ओनली इंटरेस्टेड इन द एक्स कॉम्पोनेंट ऑफ फाइनल वेलोसिटी एंड वाई कॉम्पोनेंट ऑफ फाइनल वेलोसिटी। एक्स कॉम्पोनेंट ऑफ फाइनल वेलोसिटी इज गिवन बाई दिस एक्सप्रेशन वेयर यू हैव टू फिल इन द वैल्यूज ऑफ यू एक्स एंड एक्स। तो यू एक्स इज इक्वल टू, हाँ, नहीं आंसर सही, सब लोग आंसर सही निकाल रहे हैं, आंसर इज ओके, वही आएगा जो आप लोग बोल रहे हो। हाँ, लेट मी वर्क आउट द आंसर एज वेल। तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, सो सिंस द डॉट प्रोडक्ट इज इक्वल टू जीरो, यू नॉट कॉस स्क्वायर थीटा प्लस u नॉट साइन थीटा इंटू यू नॉट साइन थीटा माइनस जी टी इज इक्वल टू जीरो। सो दिस टेल्स मी दैट u नॉट स्क्वायर इंटू कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू यू नॉट साइन थीटा जी टी। So T is equal to U naught by G sin theta। यही आंसर निकाला ना आप लोग ने? काइनेमैटिक्स ही कर रहे हैं मेरे भाई, यहाँ काइनेमैटिक्स का ही फॉर्मूला लगाना है, ये सब काइनेमैटिक्स है और हम कुछ अजीब और गरीब चीज नहीं कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल, विदाउट डॉट प्रोडक्ट भी हो जाएगा। दिस इज वो जो मेरे, आई थिंक समबडी टोल्ड मी द आंसर 90 माइनस थीटा। ऑल यू हैव टू डू इज से दैट वेलोसिटी वेक्टर का एंगल 90 माइनस थीटा का हो रहा है, ऐसे भी हो जाएगा। मेनी वेज ऑफ डूइंग दिस, आई एम टेलिंग यू द मोस्ट जनरल वे ऑफ डूइंग दिस। हाँ बता। पिछले साइड में जा सकते, क्या पिछले स्लाइड में जा सकते हो एक बार? क्यों सर डाउट है? सर डाउट है क्या? हाँ सर। सर इसमें जो आपने फाइनल वी एक्स लिखा है उसमें उसमें जो थीटा है वो पहले वाले से सेम थोड़ी होगा? बहुत सही, बहुत सही, सही बात बोला तुमने। क्या होएगा फिर सर? कोई अलग होगा ना एंगल तो? क्या क्या ले बता ना। 50 डिग्रीज, 51 डिग्रीज, 51.5 डिग्रीज, बता ना मेरे को कोई वैल्यू तो बता। कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। तो इसको मैं ऐसे लिखूं, u नॉट साइन कुछ भी, अभी सही है, माइनस जी टी? नहीं सर, नहीं ये तो सही नहीं है।
अब क्या करें फिर, ये है क्या चीज, ये व्हाट इज दिस, जो फाइनल वेलोसिटी जहां पे बन रही है वो उसका एंगल, यहाँ ये नहीं, ये क्या है, ये क्या है, सिर्फ फाइनल वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट, ये क्या है, वाई कंपोनेंट। ओके फाइनल वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट, यू एट एक्स प्लस ए एट एक्स टी, ये यू वाई क्या होता है, यू वाई प्लस ए वाई टी। यू वाई क्या होता सर है, इनिशियल का वाई कंपोनेंट, और इनिशियल वेलोसिटी इस केस में कितनी है, जो मैंने क्वेश्चन दिया है उसमें इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, यू नॉट यू यू और उसका वाई कंपोनेंट कितना है इनिशियल वेलोसिटी का, तो यू नॉट साइन थीटा, वी वाई मेरे को क्या लिखना चाहिए, प्लस यू नॉट साइन थीटा माइनस वी वाई टी, ए वाई कितना है, ऐसा जी, माइनस जी। समझ में तेरे को अभी, हाँ हाँ सर, यस सर, तो ये जो हार्दिक ने क्वेश्चन पूछा है, दिस इज अ वेरी वेरी कॉमन ऑब्स्टिकल, दिस इज अ वेरी वेरी कॉमन पॉइंट वेयर कंफ्यूजन अराइजेस, सो आई मस्ट मेक इट क्लियर, यू मस्ट बी क्लियर अबाउट दिस, दैट द इनिशियल वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल इज इम्यूटेबल, इट कैन नॉट बी चेंज्ड, एक बार जब पार्टिकल को हमने फेंक दिया तो उसका इनिशियल वेलोसिटी हम चेंज नहीं कर सकते हैं, चाहे जो हो जाए, जो उसका फाइनल वेलोसिटी है उसका एंगल चेंज होता जाएगा, और उसका एंगल इज गिवन बाय व्हाट आई हैव ड्रॉन हियर, ये राइट, सो मैंने थीटा थोड़ा सा गलत ले लिया, मेरे को फाई लेना चाहिए, इसीलिए मैंने फाइल लिया कि आपको कभी भी कंफ्यूजन ना हो थीटा और फाई में, तो मैं यहां से सारे थीटा मैं हटा दे रहा हूं और मैं हर जगह फाई लिखूंगा, राइट, आई विल राइट फाई एवरीवेयर, फाई फाई फाई, यू नाउ अंडरस्टैंड कि मैंने फाई क्यों लिया, आ रहा है समझ में, सो दैट यू डू नॉट गेट कंफ्यूज विथ थीटा, थीटा इज द इनिशियल एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, हम दिल्ली के लिए गाड़ी से निकले तो हमारे अपार्टमेंट से गाड़ी किस डायरेक्शन में निकली, हम कोटा पहुंचे हैं तो हमारी गाड़ी किस डायरेक्शन में जा रही है, तो जिस डायरेक्शन से अपन निकले थे वो तो चेंज नहीं हो सकता ना, कोटा पहुंच के ये नहीं आप बोल सकते ना कि नहीं, हम तो नॉर्थ से नहीं साउथ से निकले थे, जब आप निकले अपनी गाड़ी से अपार्टमेंट से आप निकले नॉर्थ डायरेक्शन में निकले सपोजिंग, देन अलोंग द वे एट एनी पॉइंट योर इनिशियल द डायरेक्शन ऑफ द कार वुड बी वट एवर इट वॉज, यू कैन नॉट चेंज इट राइट, so therefore theta is the initial angle of projection whereas phi is the subsequent angle of velocity, हाँ भाई बोलो पार्थ, सर एक जनरल डाउट है कि अगर हम साइन थीटा नेगेटिव है, जैसे हम नीचे की तरफ ऊपर से फेंक रहे हैं बोल रहा है साइन सर, अगर हम फाई नेगेटिव है तू बोल, साइन थीटा नहीं सर, इनिशियली हम नीचे की डायरेक्शन में फेंक रहे हैं, हाँ अब हाँ तो हाँ हाँ परपेंडिकुलर वो कभी होगा नहीं ना इनिशियल के। बिल्कुल ऐसा हो सकता है, यस यस बिल्कुल हो सकता है, हाँ मतलब परपेंडिकुलर कभी नहीं हुआ, ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, यस ओके सर। हाँ जो है बोलो,
सर आपने जो बोला ना उसका मतलब ये है ना कि बाद में एक बार फेंक दिया तो उसका तो एंगल हमने मान गया, बाद में एंगल चेंज हुए जा रहा है, बट हम लोग का जो सारे फॉर्मूला है वो बेस्ड ऑन द इनिशियल ही है क्योंकि वो कभी चेंज नहीं होगा, हाँ तो तो उतना ही है ना बस। बाकी का फिर हम हाँ लोग को, हाँ फिर हाँ बिल्कुल जो पाया आया है उसको हम लोग को टेक इनटू बिल्कुल कंसिडरेशन नहीं करना बिल्कुल है, सही इनिशियल जो बिल्कुल थीटा सही दिया है उसको। यस यस यस। ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन चाहिए कि टफ क्वेश्चन चाहिए? मीडियम क्या होता है? चलो ओके ये क्वेश्चन आई थिंक ये क्वेश्चन आई थिंक आपके ट्यूटोरियल में दिया हुआ है। सो टू प्रोजेक्टाइल्स आर लॉन्च्ड एज शोन। फ्रॉम द सेम पॉइंट फाइंड टाइम व्हेन देयर वेलोसिटीज आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर। ओ आर्यन ने किया हुआ है ये गुड बच्चा वेरी गुड। प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट, आई एम मूविंग टू अ न्यू व्हाइट बोर्ड टू गिव यू अ न्यू क्वेश्चन। नई खुशी नई फोर फोर यूआई जीरो है ना, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल है ना। क्या हो गया शौनक भाई? अरे क्या हो गया, क्यों बुरा मान गया है? मैं मजाक ही करते रहता हूँ, मैं कौन सा सीरियस रहता हूँ कभी। नहीं 3/5 आंसर नहीं आएगा इसका पास। सी द प्रोसीजर इज ऑलवेज द सेम। ओके द प्रोसीजर इज ऑलवेज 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 द सेम। फिगर आउट दीज सिक्स वैल्यूज। अगर आपके पास दो प्रोजेक्टाइल हैं तो यू हैव टू फिगर आउट 12 वैल्यूज। नाउ दिस इज वेरी इजी बिकॉज दिस इज ऑलरेडी गिवेन एंड दिस यू हैव टू फिगर आउट फ्रॉम दैट डायग्राम दैट आई हैड शोन यू इन द लास्ट क्लास। वेयर एज दिस
is given in the question, most probably it is going to be 0, 0. Once you have figured out these six quantities for a single projectile and you are interested in finding the, I don't know, final velocity or something like that, तो फाइनल वेलोसिटी के लिए दिया हुआ है ना मैंने फॉर्मूला, आप लगाओ इसमें, समय निकालने की बात हो रही है तो ऊपर वाले में लगाना, ux की वैल्यू डालो, ax की वैल्यू डालो, जो वेलोसिटी जहां तक है, वेलोसिटी में तो x नॉट y नॉट है ही नहीं, तो उसको आई डोंट नीड टू इवन बॉदर अबाउट इट। नहीं भव्य, 3/4 नहीं आएगा। क्या लिखा पार्थ तूने? हाँ हाँ सही है ना, अभी सही है। हाँ तरुण बिल्कुल सही है, एब्सोल्युटली राइट। हाँ फॉर बोथ यू वाई जीरो, यस बिकॉज दे आर बोथ हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल्स। So we have a platform which can only move horizontally, and initially it is located at the coordinates 3, 1.25. At time t is equal to 0, projectile is launched and the platform begins to move horizontally with an acceleration of 3/2 m/s². It cannot move vertically. When the projectile lands on the platform, its velocity makes 45 degrees. Find u. Find the initial velocity, initial speed of the projectile. Ye question, either write it down or take a screenshot, because I'm going to solve the second question.
ये किसका बता रहा आ रहे हैं? सेकंड वाले का रूट। हाँ सही है ना। हाँ सही। एब्सोल्युटली राइट। हाँ अभिजीत सही है। इसको करो 2 मिनट, फिर मैं डिस्कस करता हूँ सेकेंड वाला। हाँ प्लेटफॉर्म वॉज इनिशियली एट रेस्ट।
Okay, so I want to do now question number two. For those of you who could not do, please see. Question number two कर रहा हूँ मैं Zohair. Let this projectile be A. Let this projectile be B. For A, x naught y naught zero, ux uy ax ay. राइट ये होएगा So it is given to us that the dot product is zero. Therefore, the time will be equal to root of L by G square. अद्वैत मैंने तो बहुत बार बोला है ना कि अगर मैंने आपको क्वेश्चन दिया तो जी को -10 लेना है अनलेस आई स्पेसिफाई अदरवाइज वेयर एज सॉल्विंग ए क्वेश्चन इन योर टेक्स्ट बुक यू हैव टू टेक जी एज 9.8 अनलेस स्पेसिफाइड अदरवाइज चलो इसका I'm going to move now for question number three. समझ में आ गया ना ये सबको कोई ऐसा तो नहीं जो इसमें confusion हो किसी को I hope nobody has confusion in this. The procedure must always remain the same. And no question should be हाँ ठीक है यू कैन हैव अ डिफरेंट अप्रोच आई एम नॉट सेइंग दैट बट द जिस्ट ऑफ द थिंग मस्ट बी सेम नेक्स्ट नहीं भाई थीटा के टर्म्स में कैसे आएगा ये है क्वेश्चन क्या धनुष क्या रिपीट करना है
सेकंड क्वेश्चन वेरी इजी. ऑल यू हैव टू डू इज फॉर प्रोजेक्टाइल ए यू हैव टू फिगर आउट व्हाट इज यूएक्स यूआई एएक्स एवाई एरा. Then for B, you have to figure out what is UX, UI, AX, AY, ERA. The final velocity of A must be VX I cap plus VY J cap. And final velocity of B must be VX I cap plus VY J cap. And since it is given that the two vectors, two velocity vectors are perpendicular to each other at some time, that means that the dot product must be zero. So I've just taken the dot product of the two vectors, two final velocity vectors, and equated them to zero. And that gives us equation of trajectory. Radhika, kal karenge, next class mein karenge. अभी नहीं. गुड. नौ ही बजे तो होता है. मैं अगर 5-10 मिनट लेट हो जाऊं तो चिंता मत करना. चलो ठीक है. सो आई विल लीव यू. Do the third wala question, send it to me on WhatsApp and I'll tell you whether you are right or wrong. Third wala question is important because of previous IIT question. So think about it and do it properly and then send me on WhatsApp. Okay. Chalo, I'll see you in the next class.